बैक टू माय चैनल। तो आज खेलने जा रहे हैं वॉश द कीबोर्ड। चलो साथ में वॉश भी करते हैं। इसके अंदर ये कहीं पे भी लगा दो, पैसे मिलेंगे। चलो देख अपन लग बढ़ाइए। अबे बख्शिया। चलो तो भाई चलो ये लो GLM तो भाई कर लेते ये भी ये तो पैसे उठाए। सुन हम क्या करते हैं, ये 5 का करते हैं। चलो भाई तो गाइस हमारी तो अपन क्या करेंगे, इन सभी को प्लेस करते रहते हैं। चेस्ट में क्या ये तो अपन अब इसमें से सामान उठाएंगे भर भरेंगे। चलो तो गाइस ठीक है। अच्छा मैंने वो बुला लिया है अपन का 2x स्पीड रोबोट। वॉश करते रहिए अपन। चल निकल पहली चीज ज्वाइन कर लेंगे। ज्वाइन ठीक है, ये किसी को तो बुला ही लिया। ये ठीक है क्लीन। ओ भाई चलो यार, अब अपन क्या करेंगे, 5 का ये करते हैं है ना, ये करते हैं 5। क्या है आएगा तो ओके ये 1K का है। चल ये भी उठा लेंगे अच्छा सा है ना। चल इसके अंदर देखता हूँ क्या है। अबे देना यार, क्या कर रहा है। ले पकड़ वॉश रिवर्स पहले कितने में आएगा। अरे तो 20 के में आएगा ना। ओके ले निकालना पैसे। हाँ एक और कर दे, ये ले डेली गिफ्ट और ये फूल बाय 11 के लिए है भाई। हाँ ओ ये और बड़ा हो गया।
तो आइए और बढ़िया हो गया। एक और करते हैं अपन की ये लो 5% लग। हाँ तो कैसे भी मैंने उठाया है। चलो चलो हाँ आओ अबे पकड़ा तुम तो बस साफ निकलना लाजा साफ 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 ओके और साफ करो साफ करो वर्कर और कितने ला सकता हूँ अबे एक ही ला सकता हूँ क्या 1 more अभी तेरे से स्पीड में निकल लूँ ओके 18 है ना कोई दिक्कत नहीं कर हाँ गाइस अपन पहले रीबर्थ करने वाले हैं फाइनली रीबर्थ है अपन का फाइनली मैंने ये लूट करना चलो चलो आ जाओ तुम्हारे साथ एक ही बार में लगाऊंगा अबे क्या हो गया अच्छा नेट दिक्कत है क्या चलो करो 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 अब तो अबे रुक रे रिस्पॉन करता हूँ चलो रिस्पॉन अटक गया था थोड़ा सा मेरे को ये कर दिया साफ अब थोड़ा
था मेरे को कुछ और 19 ठीक है, ये क्यों करा। चलो आजा कुछ अच्छा। अबे कुछ तो है। अच्छा ये पेंट भी करना होता, साफ भी हो जाएगा। चलो इट इज अ बैड थिंग। चलो अबे यार दूसरा कर रहा है। अबे चॉकलेट चल, जिस पे ये यूज आ सके। हाँ ये यूज आएगा इसका, तो आ जा बेटे। चल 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 चल। अबे इसको तो ऐसे करके रुकिए। चलो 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 चलो, मज़ा आ गया। अबे ये थोड़ी सी कम स्पीड लग रही है। क्लीन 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 क्लीन। अब हो गया ना, अब देखते एक बार। भाई इतनी जल्दी। भाई ये ले, ये ले बेटे, और ये ले ये ले ये ले ये ले, और ये ले ये ले ये ले ये ले ये ले, और कहाँ ये ले ये ले ये ले, भाई ये लग गए। चलो भाई ये भी कंप्लीट हो गया, वो भी कंप्लीट हो गया। इसमें और आ जाएगा कि नहीं आएगा ना। चलो कोई दिक्कत नहीं है। स्पिन स्पिन और करना है अपन को, है ना। एक और स्पिन। स्पिन में जो ये यूज़ कर सकता हूँ ना वो करूँगा स्पिन में, तो है ना। ना अबे ये कब का हो गया है। रीबर्थ कर गधे। सहयोग ये कितने 3 बंदे ले रहे यार, एक ही बारी में 3 बंदे। आ जाओ क्या प्रेस कर सिलेक्ट। हाँ ये अच्छा रूल दे, अच्छा रूल दे बस ये। अबे ये ले कितना करना है। हाँ ये थोड़ा सा महंगा है। चलो लेकिन 2 रूल करना भी एक इज नॉट इजी टास्क, है ना। लक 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 पक्के में पूछा कैसे भी ज़्यादा। ये ले ये ले ये ले ये ले। रोबक्स में आएगा अब, छोड़ स्पीड। अबे ये छोटी बात कर दो, लक अच्छा खासा बढ़ गया है भाई। ये कौन से पिंक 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 आया भी है क्या। अब भाई पिंक ही नहीं आया हुआ, पिंक आएगा कौन सा। ये देखो कौन सा दे रहे मेरे को, उठाई भी नहीं पाऊंगा मैं ये अभी। चलो ये भी नहीं, ऐसे तो खूब मिल जाते लोग। ये भी नहीं, चलो हटो ना, ये भी नहीं, ये भी नहीं है। ये खोल देते एक तो। ओ भाई एक तो है यार ये बेकार सा।
ये ले, ये ले, ये ले। अबे यार कुछ नहीं आ रहा क्या? मिलियन में तो पहुंच गए, देखते हैं इसमें लाइक क्या आएगा। मिलियन में ये आएगा सबसे पहले। हाँ ये तो आ जाएगा। आई आई गया ना, चलो आई करते चटाई। ये लेके आ रहा, ये ले यार, ये ले ये ले ये ले ये ले कर दूँगा, थप्पड़ फाड़ दूँगा। आजा आजा आजा। अच्छा 7 मिलियन में बस कितना सा दिखाइए मेरी कितनी वो बढ़ रही। अबे के अंदर दिखाई दे रहा है, ये सोच रहा कितनी मेरी वो है इसके अंदर इनकम गेम में। अब यार चलो चलो भाई लास्ट और बचा लो भाई। हाँ ये तो हो गया, चलो इसके ऊपर लगा ही देते, लगा दिए है ना। तो चलो अब गोल करते हैं, कौन सा अच्छा सा है जिसको यूज करते हैं। बेकार सा हरा हरा। ओके यार ये बेकार सा है, चलो ये भी बेकार सा है, बेकार सा बेकार है, बेकार है, बेकार है, बेकार है, चल निकल, बेकार है, चल निकल, बेकार है, चल निकल, बेकार है, चल निकल। बेकार से क्यों आ रहे? बेकार लोग भी और बेकार आते भी है ना, मस्त बोलो ना। चलो क्या करें, स्पीड बढ़ाई क्या, बस इनकी भी स्पीड अच्छी बात कर देते हैं। पूछ क्यों? क्योंकि अगर देख ओके देखो भाई मस्त हो रहा है ना। चलो अबे यार ये बेकार से आते रहे, है ना, पहले तो आना चाहिए था, वो तो आया नहीं। अबे क्या अभी स्टॉक में यार ना इसका दोनों पहले तो इतना भर भर के दे रहे थे। ओके अच्छा इसके लेवल में आ जाओ आप। चलो ये ले चलो आ जाओ। कौन सा बैठता है? अच्छा है किसी की तरह बेकार तो नहीं।
इस गेम को तो आप ही खत्म कर दो और हर वैरायटी होनी चाहिए भाई तुम्हारे भाई के पास हर वैरायटी होनी चाहिए। अब ये लो अगर आपको फ्री फायर की और वीडियो देखनी तो कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना ठीक है। चलो ये अरे पिंकी पिंकी पंकी वारा डोंकी हैं। चलो रोल करा। अबे सेम नहीं होनी चाहिए अलग अलग है कोई दिक्कत नहीं है। ए बेक अबे यार ना लक में डालूँ अच्छे खासे लक में ही डालूँ अब देख लक में ही डाल दिए। ओ ये है नहीं है ना। चलो ये उठाया धर दो। अबे है बे नहीं है अलग क्या दिख रहा है ना तो नहीं है इसको। चलो अलग क्या दिख रहा है तो नहीं है कोई दिक्कत नहीं कोई दिक्कत नहीं कोई दिक्कत नहीं चलो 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 कोई दिक्कत नहीं भाई 1 मिलियन हमारे पास पैसे 1 मिलियन पैसे कितने होते हैं कितने होते 1 मिलियन ये चलो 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 हो गया चलो अरे बस चल कर ही देता हूँ। ओके लगा ही दिया मैंने चलो ओके ये तो बहुत बेकार है। चलो ओके ओके अलग सा है ना तो कोई दिक्कत नहीं है। चलो ले चल अरे चलो कीबोर्ड जल्दी कर जल्दी ये ले ये ले थोड़ा सा चलो हाँ ओके
ये तो बहुत बेकार सा है। चलो चलो ओके। ये है नहीं ना। चलो भाई हर वैरायटी होनी। और ये वाली नहीं है। नहीं है चलो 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 ये ले बेटे 7 मिलियन में करेगा ना अपन। चलो कोई दिक्कत नहीं, चल जाएगी 7 मिलियन भी है। चलो उसके बाद रीबर्थ करेंगे अपन है ना। चलो ओके चलो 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 7 मिलियन होएगे। 7 मिलियन 25। अबे होएगे। चलो रीबर्थ हो गया अपन का। कहाँ पे बैठा हुआ हूँ मैं? ये इतना सुखी हो रहा है ना। चलो गाइस घर छत पे एक पतंग आ गई थी, उसके लिए मैं चल गया था। चलो कोई दिक्कत नहीं। ओके ये रीबर्थ करते अपन। अरे लोगों को तो बुलाए नहीं। ये तो ये गया अपन का। अब ये लोगों को भी बुला ही लेते हैं। चलो 5 बंदे हैं, बुला ही लेंगे। चलो कोई दिक्कत नहीं है, अपन के तो पैसे हो रहे हैं। ओके ये तो हो गया अपन का। अपन चीज नोटिस करिए लग भी बेकार होएगा उसको। लग बढ़ाते हैं ना जिसके अपन को लग बढ़ाएगा अपन को एकदम मैक्स कर देंगे। जितने पैसे थे ना उतने चलो। अबे यार ये इतने बेकार से एक तड़कता भड़कता दिखाओ। पर्पल है क्या है बे? तड़कता भड़कता अबे यार ये रेनबो अच्छा तो चलो इतना भयंकर कर दिया है किसी के तो चट्टी में हम नहीं निकल जाएगी। अब जाएंगे अरे यार है ना यार। चलो चलो
मैग्मा नहीं है यार, मैग्मा के तरह बहुत लगता है क्या नहीं? एक सेकंड जी, अपन के पास नया कलर आया। चलो चलो इसको कर लिया भाई न्यूली। तो भाई अपन इतना निकल लिया है, इतना भाई इतना बड़ा कीबोर्ड यार। एक ने और देखते हैं कुछ अच्छा आ जाए। अच्छा अबे यार रद्दी सा तो आते हैं। चलो रद्दी सा तो है, भग रहे रद्दी से। ओके चलो ये नीला पेंट मिल गया। चलो नीला पेंट मिल गया। कैसे आएगी अपन का साइड? शायद ही आ पाए इधर। नीचे गिर जाएगी, नीचे गिर जाएगी। ले बोला था ना नीचे गिर जाएगी। मंजा तक यहाँ पे कहाँ पे आएगी ये भी तो देख। बोला ही था मैंने। चलो हाँ ये ना बच्चा बहुत डिस्ट्रैक्ट कर रहा है मेरे को, पतंगों में लगा रहा है। मैं क्या तो वीडियो बना रहा हूँ। चलो संडे को भी आएगी वीडियो, संडे डेली हर डेली वीडियो आएगी मेरे साथ। हाँ आपको एक चीज़ कहना भूल गया, हैप्पी 15 अगस्त। चलो अरे मैं कहना तो भूल गया था। चलो कोई दिक्कत नहीं, याद आ गया। ओके ये अभी और आएगी। चलो 15 अगस्त में तो उड़ा रहे। चलो चलो साफ करते अपन को। आई देखो अपन ने अबे 3 रीबर्थ में तो वो खुल जाना चाहिए था। हाँ तीसरा काम हुआ अपन का अभी नहीं हुआ ना शायद। हाँ अब खुल गया। खुल गया अबे दिखाई नहीं दिया। छोड़ो कोई दिक्कत नहीं। कितने में करेगा वो? 59 में ना 95 में। गलत देख लिया, उल्टा देख लिया। छोड़ो 95 अभी तो अपन नहीं करेंगे क्योंकि अपन को कीबोर्ड का साइज है ना मैक्स लेवल पे पहुंचाना है, मैक्स लेवल पे। चलो चलो अबे 50 तो ही चुके अपन के पास। चलो कोई दिक्कत नहीं है। अबे कौन सा उठाऊँ मैं? कुछ देखते 76 में खुलेगा ना वो, तो भाई थोड़ा सा तो टाइम तो लग जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है। अपन रोल यार लक बढ़ाते ना मैक्स पहुंचाएगी लक टू खुद का। अबे 5 मिलियन अच्छा खासा तो बढ़ा ही दिया अपन ने। तो वो क्या है वो? अबे मैं इतनी देर से घास चढ़ने गया था कि मैं भाई ये तो उठाया ही नहीं मैंने। यार छोड़ो ये 25 वाले ही उठाएंगे एक तो बॉक्स अपन है ना। आप बीच सुन जाओगे कि मेरी बहुत बेकार है। चलो ड्रम
टंकी पे ऐसे बजा रहा हूँ। ओके देखते कितने में आता है ये। चलो 25 हो जाए, 25 मिलियन। रियल के कितने होते हो गए ये? रियल के लाख में हो गए है ना? नहीं लाख में तो के में होते हैं, लाख में तो है ना? कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना, कमेंट सेक्शन में लिख के बता देना मेरे को ये लाख होते हैं क्या होते हैं, है ना? और आपको ये गेम पसंद में आया तो इसके 300 व्यूज़ कंप्लीट करवा देना, ठीक है? ज़्यादा लंबा टारगेट नहीं है, 100 तो करवा ही चुके हो तो 3 करवा दो ना, कभी 1K में भी पहुँचेगी अपन, है ना? सपने देखना अच्छी बात है, लेकिन उसके ऊपर काम करना इससे और अच्छी बात है। चलो तो कटेगी बर्फ कटेगी। चलो ये 25 पहुँच गए अपन के, है ना? हो गए। चलो उठाओ। अबे एक बॉक्स तो उठाया, चलो क्या आएगा देखते ओ भाई चलो ये इधर लगा सकते हैं क्या बिल्ड पे करके? नहीं चलो कोई दिक्कत नहीं, अभी अपन खुद का लक करेंगे, है ना? चलो ये बहुत बेकार है। अबे यार ये आता है क्या? अबे बक यार अबे चलो कोई दिक्कत नहीं है, देखते इतने रोल के बाद कौन सा आएगा कलर। अच्छा है यार। अबे भरवाई कलर दोगे क्या? भड़वाई कलर दोगे क्या? हैं और कुछ अच्छा कलर नहीं दे सकते क्या? ए यार सोच के तो बहुत अच्छा बनाया है इन्होंने भाई। मैग्मा भाई मेरा फेवरेट है यार, देखो यार क्या लाइनिंग बनती है इसके ऊपर। ओके कोई दिक्कत नहीं है, खूब सारी करेंगे। चलो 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 चलो। ओके भाई मैग्मा वन ऑफ द फेवरेट माय। तुमको इसमें से कलर बताना कौन सा अच्छा लगा। सेकंड में मेरे को पता है कौन सा लगा, ये ग्रीन वाले, ठीक है? ग्रीन वाला ठीक है। और फर्स्ट वाला तो मैग्मा ही है, सेकंड वाला पता नहीं है मेरे को, अभी तक तो कोई अच्छा नहीं लगा सेकंड, मतलब थर्ड में तो, है ना? हाँ मतलब सेकंड भी थर्ड मान के चल लो, अभी कोई दिक्कत नहीं है। और खत्म हो गई, अभी मिलता हूँ 1 सेकंड में आपके। गाइस आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करता हूँ, बाकी बाय बाय टाटा सी यू गुड नाइट। हाँ लेकिन आपको एक चीज़ दिखा रही है, मेरा पूरा कीबोर्ड का ट्यूब अब देता हूँ ये देखो भाई। अगर इसका सेकंड पार्ट किया तो 300 व्यूज़ कंप्लीट कर दो, अब आपका सेकंड पार्ट लिया हुआ, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही, बाकी